देखिए गाइस हमारे शादी का हल्दी का वीडियो चल रहा है यहाँ पे। अब देख रहे हैं हम लोग यहाँ पे शादी की वीडियो। देखो हल्दी चढ़ा रहे हैं। देखिए गाइस हमारा आदि हमको हल्दी चढ़ा रहे हैं। यहाँ पे हम सब फोटो शूट कर रहे हैं सारे बच्चे लोगों के साथ। हमारी शादी की वीडियो देखा जा रहा है। देखो सारे घर वाले बैठ के एक साथ वीडियो देख रहे हैं गाइस। दीदी बैठे हैं और लोग भाभी के भाई लोग वीडियो देख रहे हैं। बच्चे सब बोल दे रहे ब्राइड। देखिए गाइस मेरी मेहंदी का वीडियो चल रहा देखिए गाइस हम लोग डांस कर रहे थे मेहंदी के लिए। मेरा तो हल्दी का पड़ेगा रहना यहाँ तक नहीं नीचे का नीचे भी तो देखो बड़े लोग ऊपर छोटे लोग गाइस हमारे पापा से पापा के साथ हमारे दीदी भैया सब मस्ती करते हुए हल्दी मेहंदी का। ये गाइस ये मेहंदी में सब डांस कर रहे थे दीदी और मम्मी लोग सब। देखिए गाइस दुल्हन भी अब डांस कर रही है। दुल्हन आ गई है डांस करने और दुल्हन की बहन देखो दुल्हन की बहन डांस कर रही है। देखिए गाइस मैं डांस कर रही हूँ अपनी मेहंदी और संगीत की।